तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी एक और न्यू वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हमारे पास है वन प्लस का एक ईयरबड, जिस पे आप देख सकते हो भाई कंपनी का यहाँ पर नाम लिखा है वन प्लस। ये हमारे पास वन प्लस का एक ईयरबड हो गया और यहाँ पर दोस्तों ये हमारे पास वन प्लस का ब्लूटूथ, आप इस पर नाम देख सकते हो वन प्लस। दोस्तों इन दोनों के हमारे पास है यहाँ पर। दोस्तों ये देख सकते हो आप, यहाँ पर मैं इन दोनों को ओपन करूँगा, जिसके बाद यहाँ पर एक लाइट है जो शो नहीं हो रही है आने, अभी ये काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों हम इसे काम कैसे करवा सकते हैं, ये बिल्कुल आसानी से सुधारे कैसे। दोस्तों यहाँ सेम हमारे पास ये भी है वन प्लस का ईयरबड्स। दोस्तों ये भी अगर काम नहीं कर रहा है, यहाँ से देखो इसकी लाइट ओपन हो गई है। दोस्तों इसकी लाइट वैसे अभी चार्ज है। दोस्तों अगर आपके पास ये है और यहाँ पर आपका साउंड एक तरफ का साउंड आ रहा है, दूसरी तरफ का नहीं आ रहा है, तो देखो इसके काफ़ी ज़्यादा हैक्स भी होते हैं। अगर आपको सिंपल तरीके से इसे ठीक करना है तो इसे आप दोनों एक साइड का जब दोस्तों इस ईयरबड में अगर एक साइड ही आपको साउंड आ रहा है और दूसरी साइड साउंड नहीं आ रहा है, तो आप इसे बिल्कुल आसानी से कैसे कर सकते हो। दोस्तों या तो आपको देखो साउंड में इस डिब्बी में आपको ईयरबड में दोनों ही आपको ऐसे वापस रखना होगा और इसे चार्ज लगाना होगा, तभी जाकर इन दोनों में आवाज़ आ जाएगी। और अगर ऐसा करने से भी नहीं आ रहा है दोस्तों, तो आपको सिंपल इसमें यहाँ पर इसे ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अभी एक लाइट शो हो रही है, यहाँ पर आप देख सकते हो सफ़ेद लाइट। इसे हम यहाँ पर दोनों को अगर हम ऐसे टेप करके रखते हैं दोस्तों, कुछ देर बाद ये यहाँ पर दोस्तों देखो यहाँ पर एक बार इसकी लाइट बंद चालू हो रही है, यहाँ पर ये रिफ्रेश हो रहा है और रिफ्रेश होने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये बिल्कुल आसानी से काम करने लगेगा और जिसके बाद दोस्तों ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर ऐसा करने के बावजूद भी नहीं होता दोस्तों, इसे चार्ज लगा लेंगे आप और चार्ज लगाने के बाद 1-2 घंटे में इसे रखा रहने देंगे और ये काम करने लगेगा। दोस्तों सेम ऐसा ही ये भी है वन प्लस का, लेकिन ये काम नहीं कर रहा है, तो इसमें आपको ऐसा कोई हैक्स नहीं है वैसे। लेकिन हाँ, ये चार्ज हो रहा है लेकिन यहाँ पर कनेक्ट नहीं हो रहा। तो सिंपल आप इसे भी कुछ ऐसे ही कर सकते हो कि अगर ये ठीक हो जाए। लेकिन अगर ऐसे से भी ये ठीक नहीं होता है तो दोस्तों इसका फिर सिंपल आप एक ही सोल्यूशन है कि आप इसे तो आपको इसको सर्विस सेंटर में ले जाना पड़ेगा आपको वन प्लस के। दोस्तों इसका वैसे कोई भी सल्यूशन नहीं है। अगर आप किसी की वीडियो देखकर इसको ठीक करना चाहते हो तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। आपका ईयरबड आपके ब्लूटूथ बेकार हो जाएंगे 1000-1500 रुपये के। तो आपको बिल्कुल ये वाली गलती नहीं करनी है दोस्तों। जैसा मैंने बताया वीडियो में वही प्रोसेस करें, जिसके अलावा कोई दूसरा काम नहीं करें। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।